हेलो एवरीवन, मैं हूँ प्राची और स्वागत है आपका मेरे आज के व्लॉग में। तो आज मैं और मेरी दीदी जा रहे थे कामाख्या टॉप पे, क्योंकि आज हमें मन था नेचर को एक्सप्लोर करने का। तो उससे पहले हमने करी पेट पूजा और उसके बाद हम चले गए नेचर को एक्सप्लोर करने। आप देख सकते हैं ये व्यू कितना प्यारा लग रहा है, लेकिन व्यू के साथ साथ आप मुझे भी देख लीजिए, जो मैं हमेशा ही कारनामे कुछ ना कुछ करती रहती हूँ। और फिर मेरी दीदी मुझे हमेशा ही शूट करती रहती है। मुझे नहीं पता ऐसे क्या करती रहती हूँ मैं, और दीदी शूट कर लेती है। फिर आया मेरा जीवा का एक पार्सल। उसके बाद मैं और जीत आए थे इंस्टाग्राम पे लाइव, और शाम को मैंने खाया ब्रेड पकौड़े।